बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दोस्तों को हाफिज़ बाइक रिपेयरिंग यूट्यूब चैनल में खुशामदीद करता हूं। दोस्तों आज हमारा टॉपिक है होंडा सिटी 125 के फ्रंट स्प्रॉकेट के मुतालिक। मोटर बाइक जब चलती है तो टक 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 की आवाज़ आती रहती है, वो किस चीज़ की होती है, यही डिटेल आज सब दोस्तों के साथ शेयर करेंगे। सबसे पहले तो इसका जो गेयर लीवर है, ये हमने 10 नंबर टी रॉड के साथ इसको हमने खोल लेना है गेयर लीवर को। जी दोस्तों, ये इसका गेयर लीवर है और एक अदद इसका बोल्ट है 10 mm का। उसके बाद इसका जो मैग्नेट केस है, इनको हमने खोल लेना है 8 नंबर टी रॉड के साथ। जी दोस्तों, ये इसका मैग्नेट केस है, केस को हमने साइड पे करना है। सबसे पहले तो ये इसकी जो फ्रंट स्प्रॉकेट है, इसकी हालत चेक करें, एक दनाता भी इसका नहीं है। गेयर लीवर है, गेयर लीवर के साथ हमने गेयर लगाना है। उसके बाद इसकी जो फ्रंट स्प्रॉकेट है, इसके 10 mm के 2 अदद बोल्ट हैं, ये हमने खोल लेना है इनको 10 नंबर टी रॉड के साथ। जी दोस्तों, ये 2 अदद इसके बोल्ट हैं फ्रंट स्प्रॉकेट के और एक अदद इसका लॉक होता है, लॉक को भी हमने निकाल लेना है। ये इसका लॉक है। उसके बाद ये इसकी स्प्रॉकेट है, स्प्रॉकेट को भी हमने बाहर निकाल लेना है। ये इसकी स्प्रॉकेट है दोस्तों, ये चेक करें, इसका एक दनाता भी नहीं है। इस चीज़ की आवाज़ होती है, मोटर बाइक जब चलती है तो टक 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 की आवाज़ आती रहती है, वो फ्रंट स्प्रॉकेट की आवाज़ होती है। ये हमने चेंज करनी है। और दूसरी जो स्प्रॉकेट है वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं, चेक करवाते हैं कि किस तरह के स्प्रॉकेट है और किस तरह उसके दनाते हैं। जी दोस्तों, ये इसकी फ्रंट स्प्रॉकेट है, पैकिंग से हमने इसको बाहर निकाल लेना है। ये इसकी स्प्रॉकेट है न्यू और ये इसकी पुरानी स्प्रॉकेट है पहली वाली, ये चेक करें। इस स्प्रॉकेट को हमने फिट करना है। सबसे पहले हमने चैन के अंदर इसको फिट करना है। उसके बाद स्प्रॉकेट को हमने शाफ्ट के ऊपर फिट करना है। जो स्प्रॉकेट है वो बैठ चुकी है। उसके बाद इसका एक अदद लॉक है, लॉक को हमने फिट करना है। लॉक को हमने थोड़ा सा मूव करना है ताकि इसके जो होल हैं ये बराबर हो जाएं। उसके बाद इसके 2 अदद बोल्ट हैं 10 mm के, इनको हमने फिट करना है 10 नंबर टी रॉड के साथ। हमने इन दोनों को बराबर ही टाइट करना है। जी दोस्तों, इसके जो बोल्ट हैं स्प्रॉकेट के, इनको हमने अच्छी तरह टाइट करना है। उसके बाद इसका जो गेयर लीवर है, गेयर लीवर के साथ इसका जो हमने गेयर लगाया था, इस मोटर बाइक को हमने न्यूट्रल करना है। उसके बाद इसका जो व्हील है, व्हील को हमने मूव करके चेक कर लेना है। ये चेक करें, बिल्कुल ओके है। इसकी जो टक टक की आवाज़ थी वो फ्रंट स्प्रॉकेट की आवाज़ थी। इसकी जो आवाज़ है वो इंशाल्लाह बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। उसके बाद इसका जो मैग्नेट केस है, इसको हमने जिस तरह खोला था उसी तरह हमने इसको फिट करना है टी रॉड के साथ। हमने इसको, इसके जो बोल्ट है, इनको हमने अच्छी तरह टाइट करना है। फिट करने के बाद गेयर लीवर को हमने फिट करना है। गेयर लीवर का एक अदद बोल्ट है 10 mm का, इस बोल्ट को हमने अच्छी तरह टाइट करना है और 10 नंबर टी रॉड के साथ। जी दोस्तों, ये जो हमारा फ्रंट स्प्रॉकेट वाला प्रोसेस था ये मुकम्मल हो चुका है। यही तरीका होता है। सबसे पहले तो इसकी जो आवाज़ होती है टक टक की, वो फ्रंट स्प्रॉकेट को होती है। उसके बाद इसका जो चैन लॉक होता है उसकी भी आवाज़ होती है कभी कभार। इसका जो मेन फॉल्ट होता है वो यही फॉल्ट होता है फ्रंट स्प्रॉकेट का। जी दोस्तों, ये थी आज की हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ बेल को भी प्रेस करें ताकि हर आने वाली नई वीडियो आप तक पहुँच सके।